आज संध्यार 10टी बड़ खबर अच्छी भिडियो को शेष पर्यंत देखिए आपंकर भल पाइबा देवे समस्ते लाइक रखिए जदि एपर्यंत चैनल को सब्सक्राइब करना एवं चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर आसवा ऑल ब्लैक दबे रखिए लाइफ रे केबे ना केबे चैनल कैमेरा आसो समस्ते चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर आसवा ऑल ब्लैक दबे रखिए। आज संध्यार अच्छी देश विदेशर केते गुड़े गुरुत्वपूर्ण खबर केंद्र सरकार बहुत बड़ घोषणा कर देश विदेश में केते कोरोना आक्रांत संख्या पहुंचला ओडिशार पाणीपाग हालचाल कौन रही ता सहित पुणी सुना दर में परिवर्तन होची पियाज दर पुणी 100 टंका होगा जाए से बड़ खबर अच्छी समस्त महिला मानक मिलवा जाए सहायता से बड़ खबर अच्छी दुईटी फायदा मिलवा जाए सहित आपण जिला ठू नहीं देश विदेशर सबकिछिर गुरुत्वपूर्ण खबर यही भिडियो अच्छी तेणु आपको अनुरोध कि भिडियो शेष पर्यटन निश्चय देखिए आपंकर भल पाइबा समस्ते गोटे नेखा निश्चय लाइक रखिए संपूर्ण खबर पर नजर पकेबा। आज संध्यार प्रथम खबर चलित वर्ष कोरोना माड़े कटक दशहरा फिका पड़ा सहित विभिन्न परंपरा भी बदली जाइए। कटकर रावणपोड़ी उत्सव भी विभिन्न ढंग से आयोजन होगा जाउची प्रशासन अनुमति क्रमे रावणपोड़ी उत्सव आयोजन करा किंतु बिना दर्शकर समस्त कार्यक्रम हेबो दर्शक माने सबु कार्यक्रम को ऑनलाइन रे देखिबाको आयोजन माने व्यवस्था करिसेंती। बारबाटी सर्वोत्तम सांस्कृतिक परिदर्शन नाम रे एक फेसबुक पेज यूट्यूब पेज खोला जाइथा बेले सेतिरे समस्त कार्यक्रम सीधा सड़क प्रसारण करा जे बोली सूचना दिया जाइछि। परवर्ती खबर हैदराबाद शहर समेत तेलंगानार किछि अंचल में लगाण वर्षार बन्या परिस्थिति जनजीवन को अस्तव्यस्त कर सेठारे स्थिति गंभीर हो पड़ता बेले बन्या पीड़ितांको पई सहयोगर हाथ बढ़ाई मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। ओडिशा सरकार 5 कोटी सहायता देवे बोली मुख्यमंत्री घोषणा करछंती। ओडिशावासी पक्षरु ए सहायता राशि प्रदान करा जियो बोली कहिसंती मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। परवर्ती खबर प्रकाश पाइला मैट्रिक्र सप्लीमेंटरी परीक्षा फल आज प्रकाश पाई चलित थर 21,487 छात्र छात्री सप्लीमेंटरी परीक्षा देइथिबा बेले सेथि मध्यरु मोट 15,244 जन छात्र छात्री पास करिसेंती। सप्लीमेंटरी परीक्षा रे कोनोसी छात्र छात्री को A1 ग्रेड मिली नहीं। A2 रे बर्तमान 10 जन छात्र छात्री पास होती सेपरी B1 रे 195 जन B2 रे 930 जन C रे 101,902 जन सेपरी D रे 3,140 E रे 9,067 सेपरी F रे 6,218 जन पास करछंती। परवर्ती खबर आसंता कालीठू हाईकोर्ट रे दुर्गा पूजा छुट्टी कालीठू नैकरी नवेम्बर 1 तारिख पर्यंत छुट्टी रहिबो बोली घोषणा करा जायछि। नवेम्बर 2 रे खोलिबो हाईकोर्ट अक्टोबर 28 तारिख रे अवासकालीन खंडपीठ बसे जरूरी मामलार शुणाणी करा जिवो। परवर्ती खबर आसला खुशी खबर कोरोना प्रभावित देशर अर्थव्यवस्था रे बजार चाहिदा फेरई आनिबा लागि सरकार विभिन्न पदक्षेप नैछंती। एहा अंतर्गत केंद्र सरकार को प्राय 30 लाख अणग्रेजुएट कर्मचारी को बोनस प्रदान करने को कैबिनेट मंजूरी प्रदान करेछि। एथिरे कर्मचारी को 3,737 कोटी टंकार प्रदान करा जिवो बोली योजना रखा जायछि। 2019-20 लगी उत्साहित संयोगी एवं अणग्रेजुएट कर्मचारी संयोग बोनस को केंद्र कैबिनेट पक्षर अनुमति मिली जहाँकि विजयादशमी पूर्व कर्मचारी बैंक अकाउंट रे ए टंका सीधा सड़क अर्थ क्रेडिट होगा केंद्र सरकार जहाँकि मंजूरी प्रदान करछंती। परवर्ती खबर एबे समस्त स्टेट बैंक रे खाता थिबा लोकों को खुशी खबर तो वर्तमान स्टेट बैंक रे वर्तमान नुआ योजना आरंभ हो जाछि। ये योजना रे आपन को जहाँकि 5 लाख पर्यंत लोन मिलिबो बिना सुधरे आपन को 5 लाख टंका मिलिबो। तो वर्तमान कोरोना आर्थिक संकट भितर जहाँकि समस्त स्टेट बैंक जो मानकर खाता अछि से माने मध्य एथिरे लाभ उठै पारिबे। तो वर्तमान कोरोना कारण अर्थ परि शिक्षा नीतिर मध्य अनेक क्षेत्र में गभीर प्रभावित होइछि। एहाकु दृष्टि रखी भारतर अन्यतम प्रमुख बैंक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया SBI एक नुआ जरूरीकालीन लोन जारी करछंती। SBI तरफ जारी होइतबा एही नुआ लोन रे साधारण लोकन को
5 ଲକ୍ଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବିନା କୌଣସି ସୁଧରେ ମିଳିପାରିବ ଲୋନ୍ଟି, ଯାହାକି SBI ତରଫରୁ ଜାରି ହୋଇଥିବା ଏହି ନୂଆ ଲୋନ୍ର ଆଉ ଏକ ବିଶେଷତ୍ୱ ହେଉଛି ଏହା ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣମାନେ ମାତ୍ର 45 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କ ଯାହାକି ଏହି ଟଙ୍କାଟି ପାଇପାରିବେ 5 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବାକୁ ଆଉ ଏଥିପାଇଁ ବର୍ଷକୁ ମାତ୍ର ଯାହାକି 10.5% ସୁଧ ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଏହି ନୂଆ ନିୟମ ଅନୁଯାୟୀ ପର୍ସନାଲ ଲୋନ୍ ଅବଧି 2 ଲକ୍ଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରଖାଯାଇଥିବା ବେଳେ पेंशन लोन अवधि 2.5 लक्ष, चाकरियांक पई 5 लक्ष पर्यंत अवधि रखा जायछि। यह सह ऋणकारी मानकु आसंता 6 मास पर्यंत EMI बाबद रे कौनसी अर्थ देवाक पड़िबो नाही बोली सूचना रहिछि। तो बर्तमान ए बाबद रे आपन अधिक इन्फॉर्मेशन पई निश्चय भाबे स्टेट बैंक सहित कांटेक्ट करंतु। आपनको मध्य बिना सुधरे आपनको मध्य 5 लक्ष पर्यंत लोन टी मिल परिबो। परवर्ती खबर, बिहार निर्वाचन को नहीं गोटे पर गोटे राजनीतिक दल माने सेमानकर सर्वनिम्न धारणार जहाँकि कर्मसूची जारी करवा लगी। आज एनडीए पक्षर नहीं जो निर्वाचन इस्ताहार घोषणा करा जे एनडीए जदि पुणी थे बिहार रे क्षमता दाखल करे तेबे बिहार रे 19 लक्ष बेकारी युवकों युवती को चाकरी दिज्व। यह प्रस्तुत अपेक्षार थिबा कोरोना टीका प्रस्तुत हो सारा पर बिहारवासी को ताहा मागणार दिज्व। एने बीजेपी वरिष्ठ नेता तथा देशर अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन गुरुवार दिन जहाँकि पारिर घोष जारी करथिबा सुना मिली। परवर्ती खबर, पुणी कमिला पेट्रोल और डीजेल मूल्य। आज भुवनेश्वर पेट्रोल और डीजेल दर जहाँकि 32 पैसा लेखा कमी। आज कमिया फल 32 पैसा एवं अच्छी पेट्रोल लिटर को 81 टंका 44 पैसा थिबा बेले सेहीपरि डीजेल प्रति लिटर को 76 टंका 52 पैसा थिबा जना पड़िछि। परवर्ती खबर, आज पुणी राज्य रे कोरोना रे 15 जनकर मृत्यु होछि। एही 15 जन को मिसाई राज्य रे मोट मृत्यु संख्या पहुंचला 1196 को वृद्धि पाइछि। परवर्ती खबर, देश में 24 घंटा मध्य 55,838 जन कोरोना आक्रांत बाहर। यह मिसाई टोटाल देश में कोरोना आक्रांत संख्या पहुंचला 77,06,946 को वृद्धि पाइछि। परवर्ती खबर, आज पुणी सामान्य सुना दर रे परिवर्तन होछि। आज भारतीय बाजार रे जहाँकि सुना 10 ग्राम प्रति 290 टंका बढ़ी। सेहीपरि 24 कैरेट सुनार मूल्य उपरे 310 टंका बढ़ी। तो बर्तमान एवं बढ़िया फल भारतीय बाजार रे अच्छी 22 कैरेट सुनार मूल्य प्रति 10 ग्राम को 49,600 टंका थिबा बेले सेहीपरि 24 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 54,100 टंका अच्छी। सेहीपरि ओडिशार राजधानी भुवनेश्वर आमर अच्छी 22 कैरेट सुना और 24 कैरेट सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 47,050 टंका सेहीपरि 51,330 टंका थिबा जना पड़छि। परवर्ती खबर, आसंतु नजर पकेबा पाणीपाग खबर उपरे। वर्षार भेजिबा प्रावण बंगोपसागर सृष्टि होता वालमार्क लो प्रेशर एवं गभीर घूर्णीभूत होइछि। यह एवं उत्तर पश्चिम तथा संलग्न पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर अंचल तथा दक्षिण ओडिशा उत्तर आंध्र उपकूल में लघुचाप एवं सक्रिय रही। यही लघुचाप सहित जड़ित घूर्णिबल समुद्र पतन ठारू 5.8 किमी उच्चता जाए वायुमंडल में व्यापी रही। आगामी 48 घंटे उत्तर उत्तर पूर्व दिगरे गति करी ओडिशा उपकूल दे उत्तर पश्चिम बंगोपसागर पश्चिम बंग बांग्लादेश आड़क गति कर संभावना रही। यह आगामी 12 घंटे अवपात एवं जहाँकि परवर्ती 24 घंटे गभीर अवपात परिणत होबार संभावना रही। यह प्रभाव में आसंता 2 दिन पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा रहिबो। तो बर्तमान देखा काली 23 तारिख गंजाम, पुरी, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर को जहाँकि ऑरेंज वार्निंग जारी कराई। गजपति, खोर्धा, कटक, जाजपुर, मयूरभंज और ढेंकानाल को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। तो निश्चित भाव समस्त सतर्क रहंतु। पुणी आउ 2 दिन पर्यंत वर्षा रही। परवर्ती खबर, आज आपंक जिलूर केते जन कोरोना आक्रांत बाहर जानी रखु। आज ओडिशा रे 1913 जन कोरोना आक्रांत बाहर। यह मिसाई ओडिशा रे टोटाल आक्रांत संख्या पहुंचला 2,76,094 को वृद्धि पाई। आज खोर्धा जिलूर 254, कटक 150, सेहीपरि नयगढ़ 33, गंजाम 28, बलांगीर 63, बालेश्वर 73, सेहीपरि कोरापुट 54, भद्रक 46, रायगढ़ 14, पुरी 55, सुंदरगढ़ 99, जगतसिंहपुर 99, संबलपुर 50, कलाहांडी 82, जाजपुर 72,
କନ୍ଧମାଳରୁ 48, ସେହିପରି କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ାରୁ 51, ମାଲକାନଗିରିରୁ 16, ଗଜପତିରୁ 4, ମୟୂରଭଞ୍ଜରୁ 92, ଝାରସୁଗୁଡ଼ାରୁ 48, ଢେଙ୍କାନାଳରୁ 48, ନବରଙ୍ଗପୁରରୁ 41, କେନ୍ଦୁଝରରୁ 74, ସୁବର୍ଣ୍ଣପୁରରୁ 20, ଅନୁଗୁଳରୁ 106, ବରଗଡ଼ରୁ 63, ନୂଆପଡ଼ାରୁ 63, ଦେବଗଡ଼ରୁ 5, ବୌଦ୍ଧରୁ 12 ଜଣ ବ୍ୟକ୍ତି ବାହାରିଛନ୍ତି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର। ପୁଣି ପିଆଜର ମୂଲ୍ୟ ବଢ଼ିଲା, ଯାହାକି ବୁଧବାର ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ପାଇକାରୀ ବଜାରରେ ପିଆଜର ମୂଲ୍ୟ ଯାହାକି କିଲୋ ପିଛା 70 ଟଙ୍କା ପୁଣି ଛୁଇଁଛି। ତେଣୁ ବୁଧବାର ଦିନ ସାରା ଖୁଚୁରା ବଜାରରେ କିଲୋ ପିଛା 70 ଟଙ୍କା ଦରରେ ବିକ୍ରି ହେଉଥିବା ପିଆଜ ଏବେ ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଳକୁ 80 ଟଙ୍କା ଛୁଇଁଛି, ଯାହାକି ଗୁରୁବାର ଏହି ଦର 90 ଟଙ୍କା ଛୁଇଁବ କିଛି ସମ୍ଭାବନା ନାହିଁ ବୋଲି ବେପାରୀମାନଙ୍କଠାରୁ ସୂଚନା ମିଳିଛି। ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରୁ ପିଆଜ ଆମଦାନୀ ହ୍ରାସ ପାଉଥିଲେ ହେଁ ଆନ୍ଧ୍ରପ୍ରଦେଶ ଓ କର୍ଣ୍ଣାଟକରେ ନୂଆ ପିଆଜ ଅମଳ ବିଳମ୍ବ ହେଉଥିବାରୁ ଏହିଭଳି ପରିସ୍ଥିତି ଉପୁଜିଥିବା ସୂଚନା ମିଳିଛି। ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଆଜି ପୁଣି ପିଆଜ କିଲୋ 90 ଟଙ୍କା ହୋଇଯାଇଛି, କାଲି 80 ଟଙ୍କା ଥିଲା। ତ ଆପଣଙ୍କ ପଟେ କେତେ ଅଛି ପିଆଜ ନିଶ୍ଚୟ ଭାବେ କମେଣ୍ଟ କରି ଜଣାଇବେ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର। ଏବେ ସମସ୍ତ ମହିଳା ଜନଧନ ଖାତାରୀମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଖୁସି ଖବର। ପୁଣି ଆପଣଙ୍କୁ ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି 2ଟି ଫାଇଦା। ତ 2ଟି ଫାଇଦା ଆପଣଙ୍କୁ କ'ଣ ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ ଯେ ପୂର୍ବରୁ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଜନଧନ ଖାତା ଥିଲା ସେମାନଙ୍କୁ ଅଲରେଡ଼ି 3 ମାସ ପାଇଁ ଜନଧନ ଖାତାରେ ପୁଣି 500 ଟଙ୍କାଏ ତାଙ୍କୁ ମିଳିଥିଲା। ତ ସେଇ ପୁଣି ଜନଧନ ଖାତାରେ ଏମାନଙ୍କୁ ପୁଣି ଖୁସି ଖବର ଯେ ଏଇ ନଭେମ୍ବର ଠାରୁ ନେଇକି ଜାନୁଆରୀ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପୁଣି 3 ମାସ ପାଇଁକା ଯାହାକି ପୁଣି ଏମିତି କିଛି ଟଙ୍କା ମିଳିବ ବୋଲି ମଧ୍ୟ ସୂଚନା। ତାହା ସହିତ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଏବେ ପୁଣି ସେଇମାନଙ୍କ ଜନଧନ ଖାତାରୀମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଆଧାର ଲିଙ୍କ ହୋଇକି ଅଛି ସେମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ 5000 ଟଙ୍କାଟି ପୁଣି ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ସମସ୍ତ ଜନଧନ ଖାତାରୀମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଖୁସି ଖବର ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ 2ଟି ଫାଇଦା ଆପଣଙ୍କୁ ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି। କେମିତି କ'ଣ ଫାଇଦା ଉଠିବେ ସେ ବାବଦରେ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଏଇଠି କହି ରଖୁଛି। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଜନଧନ ଖାତା ଅଛି ସେମାନଙ୍କୁ କରୋନା ଆର୍ଥିକ ସଙ୍କଟ ଭିତରେ ଯାହାକି ସରକାରଙ୍କ ତରଫରୁ ଆନାଉନ୍ସମେଣ୍ଟ ଆସିଛି ଅଲରେଡ଼ି 3-7 ଦିନ ଅଲରେଡ଼ି ଆସିଛି, 7 ଦିନ ହେବ ଆସିଛି ଆନାଉନ୍ସମେଣ୍ଟଟି। ପ୍ରତ୍ୟେକଟି ଜନଧନ ଖାତାରେ 5000 ଟଙ୍କା ଲେଖାଏଁ ଯେଉଁମାନଙ୍କ ଆଧାର ଲିଙ୍କ ହୋଇକି ଅଛି 6 ମାସ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣମାନେ ଟଙ୍କା ନେଣଦେଣ କରିଥିବେ ସେଇମାନଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟରେ 5000 ଟଙ୍କାଟି ମିଳିପାରିବ। ତାହା ସହିତ ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ଯେ ଆପଣମାନେ ଆପଣଙ୍କ ନିକଟସ୍ଥ ଜନଧନ ବ୍ୟାଙ୍କରେ ଆକାଉଣ୍ଟ ଯାଇକି ଆପଣମାନେ ସମ୍ପର୍କ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତ ସେଠି ଯାଇକି ଆପଣ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ପାଇପାରିବେ। ତ ପୂର୍ବରୁ ଜାଣିଥିବେ ଯେ ଅଲରେଡ଼ି ଜନଧନ ଖାତାରେ 500 ମିଳିଥିଲା, ତ ସେଇମାନଙ୍କୁ ପୁଣି 500 ଟଙ୍କା ଲେଖାଏଁ ମିଳିବ ବୋଲି ସୂଚନା ଆସିଛି। ତ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କୌଣସି ପ୍ରକାର କନଫର୍ମ ହୋଇନାହିଁ, ତ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଆରି ଭିତରେ ମଧ୍ୟ କନଫର୍ମ ହେବ। ଆଉ ମଧ୍ୟ ନଭେମ୍ବର ଠାରୁ ଯାଇ କରୋନା ଆର୍ଥିକ ସଙ୍କଟ ଭିତରେ ପୁଣି ସହାୟତା ମିଳିବ ବୋଲି ସୂଚନା ଆସୁଛି। ତ ଏଥିରେ ମଧ୍ୟ ବାଦ୍ ପଡ଼ିବେ କେଉଁମାନେ ପାଠ ପଢ଼ୁଥିବା ପିଲାମାନଙ୍କୁ ମିଳିବ ନାହିଁ, କେବଳ ବିବାହିତ ଲୋକଙ୍କୁ ଜନଧନ ଖାତାରେ 3 ମାସ ପାଇଁକା ମିଳିବ ବୋଲି ସୂଚନା ଆସୁଛି। ତ ଏବେ ସମସ୍ତ ପାଇଁ ଖୁସି ଖବର ଯେ ବିଦ୍ୟୁତ ବିଲ୍ ଆପଣଙ୍କୁ 2% ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରିହାତି ମିଳିବ, 100% ମିଳିବ। ତ ସେଥିପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଯାହାକି ଏବେ କିଛି ଦିନ ତଳେ ଯାହାକି ମାନ୍ୟବର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ଯାହାକି ଶୁଭାରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ମୋ ବିଦ୍ୟୁତ ଆପ୍ର ଶୁଭାରମ୍ଭ କରିଥିଲେ, ସେହି ଆପ୍ରେ ଯାଇ ଆପଣ ଡାଉନଲୋଡ଼ କରି ଯଦି ସେଥିରେ ଆପଣମାନେ ବିଦ୍ୟୁତ ବିଲ୍ ପେ କରୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କୁ 2% ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରିହାତି ମିଳିପାରିବ, ଯାହାକି ନବୀନ ସରକାରଙ୍କ ବଡ଼ ଘୋଷଣା ଥିଲା। ତ ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ହୋଇସାରିଛି ସେ ଆପ୍ସଟି। ଆପଣମାନେ ଚାହିଁଲେ ୟୁଜ୍ କରିକି ମଧ୍ୟ 2% ରିହାତି ନେଇପାରିବେ।